मोबाइल स्पीकर में आवाज़ कम आ रहा है। आप अपने मोबाइल से वीडियो देख रहे हो या सॉन्ग प्ले कर रहे हो बट स्पीकर से आवाज़ कम आ रहा है, लो साउंड आ रहा है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। इतना वीडियो देखने के बाद 100% आपको इसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल की सेटिंग ओपन करना है। मोबाइल सेटिंग ओपन होने के बाद कुछ इस तरह का दिखाई देगा। ऊपर सर्च ऑप्शन शो होगा, सर्च पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपको टाइप करना है रीसेट ऑल सेटिंग्स। यहाँ पर आपको स्पेलिंग सही डालना है, रीसेट ऑल सेटिंग्स टाइप करना है। देन टाइप करने के बाद नीचे रीसेट ऑल सेटिंग्स ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करना है। देन आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे रीसेट ऑल सेटिंग्स से हमारे मोबाइल का डाटा डिलीट हो जाएगा, मोबाइल के अंदर के वीडियोस एंड फोटोज़ डिलीट हो जाएंगे। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आपके मोबाइल का कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा। इसके बारे में आपको चिंता नहीं करना है। देन फिर यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स ऑप्शन दिखाई देगा, फिर से आपको इस पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपको अपने मोबाइल का स्क्रीन लॉक डालना है या फिंगरप्रिंट लगाना है। देन लगाने के बाद, लॉक डालने के बाद नीचे रीसेट ऑप्शन आएगा, तो आपको रीसेट पर क्लिक करना है। देन जैसे आप रीसेट पर क्लिक करेंगे फिर आपके मोबाइल के सेटिंग्स में जो वॉल्यूम सेटिंग्स है यानी स्पीकर वाली सेटिंग्स है, उस सेटिंग्स के अंदर जो भी सेटिंग ऑन या ऑफ हो गई थी या आपने किस सेटिंग की वॉल्यूम को कम किया था या ज़्यादा किया था, जो कुछ भी वॉल्यूम सेटिंग में प्रॉब्लम थी वो ऑल रीसेट हो जाएंगी। जैसे आप ऑल रीसेट सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल की ऑल सेटिंग रीसेट हो जाएंगी। तो जैसे नया मोबाइल आता है कंपनी से हमको, उसके अंदर नई सेटिंग्स होती है, तो उस तरह का आपका मोबाइल हो जाएगा। तो वॉल्यूम की सेटिंग में जो भी प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो जाएंगी। इतना करने के बाद देन फिर यहाँ से आपको बैक आना है। देन जैसे आप कोई गाना या फिर सॉन्ग प्ले करेंगे तो आपको उसका ज़्यादा आवाज़ सुनाई देगा, पहले जैसा आवाज़ सुनाई देगा, जैसा आपका नया मोबाइल था उस टाइप का आवाज़ आएगा। तो आप इस तरह से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। इतना करने के बाद 100% आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। लेकिन फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो हो सकता है आपके मोबाइल के स्पीकर में कोई प्रॉब्लम हो, यानी कि स्पीकर का वायर निकल गया हो या आपके मोबाइल का स्पीकर अंदर से ख़राब हो गया हो। इस केस में आपको फिज़िकल प्रॉब्लम हो सकता है। तो इसके लिए आपको सर्विस सेंटर जाना होगा या फिर मोबाइल रिपेयरिंग शॉप पर आप जा सकते हो। लेकिन जो टेक्निकल प्रॉब्लम थी, जो टेक्निकल मोबाइल के अंदर की प्रॉब्लम थी, तो हमने उसको सॉल्व कर दिया है रीसेट ऑल सेटिंग्स कर। तो मोबाइल के अंदर जो प्रॉब्लम थी वो क्लियर हो गई है। इतना करने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। लेकिन फिर भी नहीं होती है तो हो सकता है फिज़िकल प्रॉब्लम हो एंड आपको अपने मोबाइल रिपेयरिंग शॉप पर जाना पड़ सकता है। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक करना।